मोहतरम नाजरीन, आज खांसी का आजमाया हुआ जबरदस्त नुस्खा लेकर हम हाजिर हैं। तो आइए बयान शुरू करते हैं। खांसी एक ऐसी बीमारी है जिससे मरीज सुकून से रह नहीं पाता। खांसी के बार बार उठने की वजह से मरीज परेशान हो जाता है, खासकर रात में तो सो नहीं पाता। मैं एक नुस्खा बता रहा हूं जिससे पुरानी से पुरानी खांसी, सांस की तंगी यानी दम्मा, जिसको अंग्रेजी में अस्थमा कहते हैं, और बुखार, खासकर बलगमी बुखार में तो बड़ा ही खुशगवार असर दिखाता है। बलगम को निकालकर मरीज को सुकून देता है। नोट कीजिए, नुस्खा ये है। कूजा मिश्री, कूजा मिश्री 16 तोला और असली तबाशीर 8 तोला, पिपली 4 तोला, छोटी इलायची का दाना 2 तोला, दालचीनी 1 तोला। सारी चीजों को खूब बारीक पीस लें, फिर कपड़े से छान लें। याद रखें, दवा जितनी बारीक होगी फायदा उतना ज्यादा होगा। दवा तैयार होने के बाद किसी डब्बा में हिफाजत से बंद करके रखें कि उसमें हवा न लगे। खांसी और दम्मा और बलगमी बुखार वाले मरीज को 2 से 4 माह तक उम्र के हिसाब से दिन में 3 बार शरबते गुल बनफशा के साथ दें और दवा का असर देखें। दोस्तों, कूजा मिश्री, तबाशीर और पिपली जड़ी बूटी की दुकान में आपको मिल जाएगी। छोटी इलायची और दालचीनी किराना की दुकान से ले लें। और शरबते गुल बनफशा यूनानी दवाखाना में मिल जाएगा। इस्तेमाल करके फायदा उठाएं और मेरे लिए भी दुआ करें। तैयार शुदा दवा मेरे पास मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में राब्ता नंबर मौजूद है।